భువన మండలేన వయుగముదయతో సదా వివేకానందమయం భువన మండలేన వయుగముదయతో సదా వివేకానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం తమోమయం జనజీవనమధునా నిష్క్రియతామస్య గ్రస్తం రజోమయమిదం కిం వా బహుధా క్రోధలోభమోహామిహతం భక్తి జ్ఞానకర్మ విజ్ఞానై భవతు సాత్వికోద్యోతమయం సదా వివేకానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం వర్ణి వాయు జల బల వివర్ధకం పాంచభౌతికం విజ్ఞానం సలిల నిధితలం గగనమండలం కరతలఫలమివ కుర్వాణం దిక్షు వికీర్ణం మనుజకులమిదం ఘటయతు చైక కుటుంబమయం సదా వివేకానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం సుగుణాకారం హ్యగుణాకారం ఏకాకారమనేకాకారం భజంతి ఏతే భజంతు దేవం స్వస్వనిష్టయా విమత్సరం విశ్వధర్మమ్యవి ఉదార భావం ప్రవర్ధయతు సౌహార్దమయం సదా వివేకానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం జీవే జీవే శివస్వరూపం సదా భావయతు సేవాయాం శ్రీమదూర్జితం మహామానవం సమర్చయతు నిజ పూజాయాం చరతు మానవోయం సుహితకరం ధర్మం సేవాత్యాగమయం సదా వివేకానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం భువనమండలే నవయుగముదయతు సదా వివేకానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం సువివేకమయం స్వానందమయం ఆజ్ కే ఇస్ కార్యక్రమ్ మే ముఖ్య అతిథి కే రూప్ మే ఆయ్ ఇస్ విశ్వవిద్యాలయ కే సమ్మాననీయ కులపతి ప్రొఫెసర్ డాక్టర్ వివేక్ సావ్జీ ప్రబుద్ధ భారత్ కే సంయోజక్ తథా సంయోజక్ సహసంయోజక్ శ్రీ చైతన్య కుల్కర్ణిజీ సచిన్ సబ్నీష్ జీ సభాగార్ మే ఉపస్థిత్ ప్రబుద్ధ భారత్ కే అన్య పదాధికారి బృంద నాగరిక్ సజ్జన్ బంధు శ్రద్ధే మాతా భగిని I was just thinking whether I should speak in English or in Hindi because the program was going on in English. But a few days back and also this morning when I arrived here in Belgaum,
I inquired with the organizers, and I was asked to speak in Hindi, and I have the liberty to mix some English, which we Indians have been doing. हम किसी भाषा को शुद्ध रूप से बोलना नहीं जानते हम कन्नड़ बोले उसमें भी इंग्लिश रहेगी मराठी बोले उसमें भी इंग्लिश रहेगी इंग्लिश बोले उसमें व्याकरण की गलती रहेगी हिंदुस्तान में 2% से कम लोग अच्छे अंग्रेजी बोलते हैं लेकिन इंग्लैंड में ही समस्या है वो कहते क्वींस इंग्लिश तो अभी बचा है तो इंग्लिश भारत में ही बचा है प्रबुद्ध भारत के कुछ पदाधिकारियों से थोड़ा समय पहले हुबली में मैं मिला था तो बातों बातों में ये तय हो गया कि विवेकानंद जयंती के दिन मैं बेलगाम में आऊं मैंने तो हाँ कह दिया क्योंकि विवेकानंद जयंती के कार्यक्रम के लिए कहीं जाना तो स्वाभाविक है जैसे वाइस चांसलर महोदय ने प्रबुद्ध भारत के संदर्भ में और प्रबुद्ध के संदर्भ में बताया और इस संस्था कहिए मंच कहिए उनके समाज उपयोगी समाज प्रबोधन के ऐसे एक उपयुक्त उपक्रम जो इन्होंने प्रारंभ किया इसके सराहना की मैं भी उनके साथ मेरी आवाज जोड़ देता हूं प्रबुद्ध भारत के कार्यकर्ता हैव बीन डूइंग वेरी सोशली यूजफुल इंटेलेक्चुअली स्टिमुलेटिंग नेशनली वेरी essential endeavor they have taken up which not only deserves congratulation but it deserves active participation by the general public and more so by the educated intellectual class of the society This year, as it has been just now told, is the 155th birthday of Swamiji today on 12th January. But this year has also another special significance. This is the 125th year of his famous speech at the Chicago World Religion Conference. He delivered that historic speech or the series of speeches, talks, in the year 1893 and 125 years are over and the next 11 September, not only whole country but in different parts of the world, people who are inspired by the thoughts and messages of Swamiji are going to observe that historic occasion and also I am sure will rededicate themselves to the cause of rebuilding the human society. Swami Vivekananda ke sandarbh mein yahan is sabhagar mein upasthit logon ko unke jeevan ki kahani to sab jante hi hai. तो विवेकानंद जी जैसे अभी कहा कि नरेंद्र के नाते वैसे तो उनका घर का नाम था वीरेश्वर जब जन्म हुए तो माता पिता ने भुवनेश्वरी देवी और विश्वनाथ दत्त ने उनको वीरेश्वर नाम रखा था बाद में नरेंद्र नरेन हो गए विलय हो गए विविधितानंद हो गए फिर विवेकानंद हो गए
बारानगर के उस पुराने भवन में जहां 12 शिष्य श्री रामकृष्ण परमहंस के संन्यास की दीक्षा उन्होंने ली, सर्वसंग परित्याग के उन्होंने संकल्प लिया, उस समय हर एक को एक नया नाम मिला। प्रारंभ में स्वामी, अंत में आनंद, बीच में हर एक के एक नाम, त्रिगुणातीत आनंद, ब्रह्मानंद, रामकृष्णानंद, शिवानंद, अखंडानंद इत्यादि। लेकिन नरेंद्रनाथ दत्त अपने को कोई नाम उस समय नहीं दिए थे। वो बाद में जब परिव्राज के नाते परिभ्रमण करने के लिए भारत के विभिन्न प्रांतों में घूमते रहे तो उन्होंने कभी अपने नाम विविधिचानंद ऐसे कहा, कभी और कुछ कहा, तो बाद में उनको विवेकानंद यह नाम पक्का हो गया विदेश जाने से पूर्व। वो चले गए तो राजस्थान के खेतड़ी महाराज जी ने विवेकानंद के जो नाम और रूप उन्होंने दिया ऐसे हम कह सकते हैं। विवेकानंद जी के जो रूप हम देखते हैं, ये जो पगड़ी है, ये पगड़ी राजस्थान के खेतड़ी के महाराज ने दी है। तो विवेकानंद के एक ब्रांडिंग हो गया और नाम भी विवेकानंद खेतड़ी महाराज ने दी। तो इसलिए नाम और रूप ये दोनों एक राजा ने दिए एक सन्यासी को। सन्यासी को अपने कोई प्रॉपर्टी नहीं होती, वो खुद कमाते नहीं है, तो इसलिए दूसरे ने जो दिया उसको खाना पड़ता है। दूसरों ने जो दिया जगह दिखाया वहां हो सके तो सो सकते हैं। तो दूसरे ने दिया वो वस्त्र पहने, दूसरों ने जो दिया वो नाम उन्होंने रखा। तो इन एवरी सेंस ऑफ द टर्म विवेकानंद वॉज अ सन्यासी एंड ही ब्रॉट द हाइएस्ट मीनिंग टू दैट ग्रेट ट्रेडिशन ऑफ दिस लैंड। अपने देश में सन्यासी की परंपरा तो हजारों वर्षों से है। विवेकानंद जी या नरेंद्रनाथ जी जब इस धरती पर आए, उस समय के जो कालखंड था उस काल के बारे में थोड़ा सा हम सोचें। '1863 में उनका जन्म हुआ, 6 साल पूर्व 1857 में हिंदुस्तान में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम प्रारंभ तो हुआ लेकिन विफल हो गया। देश में सर्वत्र निराशा का वातावरण था, कई जगह पर अकाल से लोग मरते थे। लोगों के लिए 2 समय के भोजन नहीं था। ईस्ट इंडिया कंपनी के जो राज चलता था उसमें अपने देश की इकोनॉमी धीरे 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 नष्ट होती गई। ऐसे एक स्थिति में कोलकाता शहर में नरेंद्र का जन्म हुआ और कलकत्ता ऐसे शहर है कि जैसे हम जानते हैं अपने देश के इतिहास में, आधुनिक काल के इतिहास में कलकत्ता और बंगाल के एक विशेष स्थान है। भारत के पुनरुत्थान और पुनरोदय के लिए बंगाल प्रांत के, जो मैं बंगाल कहता हूं आज के नहीं है, उस समय के बंगाल जो आज बांग्लादेश भी है, बहुत बड़ा बंगाल के प्रेसिडेंसी थी,
आप सोचिए जीवन के हर क्षेत्र में ऐसे विभूति पुरुषों को, ऐसे दिग्गज हस्तियों को उस धरती ने दी। अध्यात्म के क्षेत्र में तो है ही, कितने प्रकार के प्रार्थना, ब्रह्म समाज और भारत सेवक संघ, प्रणवानंद स्वामी जी, क्रांतिकारी, विप्लवकारी, चित्रकार, साहित्यकार, समाज सुधारक, स्वतंत्रता सेनानी, आप इतिहास के पन्नों पर देखेंगे, यू विल मीट सच ग्रेट जेम्स ऑफ इंडियन हिस्ट्री। अनफॉर्चुनेटली द प्रेजेंट जनरेशन हैज फॉरगॉटन मेनी ऑफ द नेम्स थैंक्स टू द एजुकेशन सिस्टम ऑफ दिस कंट्री, एंड दैट होल्ड्स गुड फॉर द ग्रेट मेन एंड विमेन हु हैव सैक्रिफाइस्ड एवरीथिंग एट द अल्टर ऑफ द मदरलैंड only to see that this nation gets emancipated from the foreign yoke and those names have been forgotten. I do not want to dwell much into that because that is not the subject of the day. To aise kalakhand mein, Bharat mein, जब चारों ओर हताशा और निराशा, गरीबी और दरिद्रता, किम कर्तव्य मूढ़ता, ऐसे परिस्थिति में नरेंद्र का जन्म हुआ और ऐसे एक चमत्कार हुआ कि ठाकुर रामकृष्ण देव से, रामकृष्ण परमहंस से उनके मिलना हो गया। विवेकानंद के जीवन में यदि बहुत प्रमुख जीवन के उनके फेजेस हम देखेंगे, ऐसे चरणों में उनके जीवन के इतिहास में रामकृष्ण परमहंस से मिलना, वह नरेंद्र के जीवन को संपूर्ण रूप से, समग्रता से बदल दिया और जीवन को, उद्देश्य को उजागर कर दिया। हिस्ट्री में यह नहीं होता, यह नहीं होता तो क्या है, वी कैनॉट से। वो कहते हैं ना, क्लियोपात्रा के नाक यदि थोड़ा सा ऐसे होता तो दुनिया के इतिहास क्या होता ऐसे। यू कांट से ऐसे नहीं होता तो क्या होता, इतिहास के बारे में नहीं कह सकते। फिर भी यदि नरेंद्र रामकृष्ण परमहंस से नहीं मिलते, यदि उनके टीचर हिस्ट्री ने अपने क्लासरूम में रामकृष्ण के बारे में, ट्रांस के बारे में नहीं कहते, शायद आप यहां नहीं, आज नहीं बैठते, शायद मैं भाषण नहीं देता। एक चमत्कार एक युवक के जीवन में हो गया। रामकृष्ण परमहंस, जिसको पागल कहते थे लोग, एक अनपढ़ व्यक्ति, एक मंदिर के पुजारी, उन्होंने कलकत्ता शहर के बड़े बड़े दिग्गज हस्तियों को, जीवन के हर क्षेत्र में अपने स्थान कमाए हुए लोगों को, उन्होंने ऐसे कर दिया। क्या उनके वो चमत्कार था, क्या मैजिक थी। वन आफ्टर द अदर द ग्रेट नेम्स ऑफ कलकत्ता सिटी स्टार्टेड विजिटिंग दक्षिणेश्वर only to spend a few minutes and hours with Ramakrishna Paramahamsa. Every one of them felt that here is the incarnation of God himself. Isliye Ramakrishna avatar kehte. Maharishi Aurobindo ne isliye to kaha tha, Ramakrishna Paramahamsa ke janam भारत के युग संधि के प्रारंभ है।
भारत के आधुनिक भारत के पुनरोदय के जो कार्य प्रारंभ होता है वो रामकृष्ण परमहंस के जन्म से प्रारंभ होता है, ऐसे महर्षि अरविंदो ने कहा था। उन्होंने युग संधि ऐसे उसको कहा, जैसे संध्या काल दिन में होता है प्रातः काल अंधेरा दूर होकर उजाला होता है, उषा काल और अरुणोदय और सूर्योदय होता है, वो जो काल है उसको संधि काल कहते हैं। वैसे सायंकाल भी होता है, वो संधि काल के कुछ समय रहते हैं, 20 मिनट 25 मिनट आधा घंटे, तो उसमें सारे परिवर्तन हो जाता है। आप एक समय पर ये नहीं कह सकते कि अंधेरा है कि उजाला है, वेदर इट इज डार्कनेस ऑफ द डे, एक परिवर्तन होता है। ऐसे किसी देश के एक समाज के जीवन में युग संधि 24 घंटे में यदि 20-25 मिनट आधा घंटे होता है तो एक राष्ट्र के एक समाज में हजारों हजारों वर्षों की जहां जीवन की परंपरा और प्रवाह चलता रहा है, ऐसे में वो युग संधि इट बिकम्स नियरली 175 ईयर्स, ये महर्षि अरविंदो का कहना था। उस युग संधि के समाप्ति के दहलीज पर आज हम हैं, बिकॉज 2011 बिकम्स 175 ईयर्स आफ्टर द बर्थ ऑफ रामकृष्ण परमहंस। तो इसलिए एक नए कालखंड प्रारंभ होने के, जैसे महर्षि अरविंदो जैसे एक महान योगी ने भविष्य वाणी उन्होंने बताई थी, दी थी, उस कालखंड में आज भारत प्रवेश कर दिया है। एंड वी ऑल नो वी आर एक्सपीरियंसिंग इट। 15 साल पहले, 20 साल पहले भारत के लोगों को हम भी दुनिया में कुछ है ऐसे लगता था कि आज लग रहा है। विश्व के राष्ट्र मालिका में भारत को एक सम्माननीय स्थान मिलने के एक काल आया है ऐसे विश्व में लग रहा है। तो इसको यहां तक पहुंचाने के लिए जिन्होंने भारत में पहला अध्याय लिखा वो स्वामी विवेकानंद है। इसलिए भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में 1857 में जो निराशा आई, जो विफलता हमने हासिल की है दुर्भाग्य से, उसके पश्चात इस देश के अंदर फिर से एक बार स्वतंत्रता आंदोलन के 90 साल तक जो चला उसमें जो लोग सक्रिय रहे, प्रत्येक ने स्वामी विवेकानंद के बारे में अपने अत्यंत सम्माननीय उद्गार उन्होंने किया है। महात्मा गांधी कहते हैं, मैंने स्वामी विवेकानंद के विचारों को पढ़ा है और उनके संदेश और विचारों को पढ़ने के पश्चात माय लव फॉर इंडिया हैज इंक्रीज्ड 1000 folds। रविंद्रनाथ टैगोर से किसी ने पूछा, रोमला ने, मैं भारत को समझना चाहता हूं, इफ यू वांट टू नो इंडिया स्टडी विवेकानंद, इन हिम एवरीथिंग इज पॉजिटिव एंड नथिंग नेगेटिव। ये रविंद्रनाथ टैगोर का उद्गार है। विल ड्यूरेंट, जो विश्व के इतिहासकारों में एक मूर्धन्य नाम है, वो कहते हैं वेद काल से लेकर आधुनिक भारत तक, विवेकानंद के काल तक, हिंदुओं के अंदर इस पौरुषत्व के सिंह को जागृत करने का कार्य वेद काल के बाद किसी ने इतने अद्भुत ढंग से, अनुपम ढंग से किसी ने किया है तो विवेकानंद है। ये विल ड्यूरेंट कहते हैं। डॉक्टर सर्वेपल्ली राधाकृष्ण कहते हैं, विवेकानंद ने हमें संकट के समय में धैर्य के पाठ दिए, निराशा में आशा के ज्योति जगाई, हम सब कुछ हार गए थे तो हिम्मत दिए। तो एक राष्ट्र को खड़ा करने के लिए इससे क्या और ज्यादा दे सकते हैं।
विवेकानंद के बारे में यदि कहना है तो जैसे सामान्यता किसी इसके बारे में कहते हैं ना, गरीबी रेखा के नीचे और गरीबी के रेखा के ऊपर, ये इकोनॉमिक स्टैंडर्ड के बारे में है। इफ यू वांट टू गेज द इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ द सिचुएशन ऑफ द नेशन, हाउ मेनी पीपल आर बिलो द पॉवर्टी लाइन एंड अबोव द पॉवर्टी लाइन। मैं तो कई बार कहता हूं, स्वामी विवेकानंद ने भारत के लोग स्वाभिमान रेखा के नीचे थे, द सेल्फ रेस्पेक्ट लाइन जैसे पॉवर्टी लाइन होता है, उस स्वाभिमान रेखा के नीचे रहने वाले लोगों को उन्होंने स्वाभिमान रेखा से ऊपर लाने के लिए प्रयास किया और उसमें अत्यंत सफलता पाई। यह विवेकानंद के काम है। तो विवेकानंद के बचपन कैसे चला, विवेकानंद कैसे विदेश गए, ये सारे विषय आप जानते ही हैं। विवेकानंद के बारे में जो विचार आएगा तो स्वाभाविक रूप से उनके व्यक्तित्व, दूसरा है उनके विचार, तीसरा है उनके योगदान, कंट्रीब्यूशन क्या है, चौथा व्हाट इज लेगेसी, विचार में विजन भी आ गया जो बताए। तो इन विषयों के बारे में देखें तो विवेकानंद एक मेधावी छात्र, विवेकानंद स्नेहमयी, किसी भी विषय के बारे में तुरंत ग्रास्प करके उसको पकड़ने वाले, कोई नया खेल है सीख लिए, संगीत को जानते थे, गाते थे, गायक थे, इसलिए तो रामकृष्ण परमहंस उनके प्रति आकर्षित भी हो गए। तो ऐसे संगीत के जादूगर, ही कंपोज स्कोर्स ऑफ पोएम्स इन बंगाली एज वेल एज इन इंग्लिश, हर चीज में किसी भी चीज को हासिल करने के ये जो व्यक्तित्व के वो जो हुनर है वो विवेकानंद के अंदर। स्मरण शक्ति अपार, उनको किसी ने दूसरे देश में, पश्चिम के देश में जब वो प्रवास में थे, किसी ने कहा यू हैव ए ग्रेट मेमोरी, तो विवेकानंद ने कहा नहीं, मेरे की मेमोरी कम है, मेरी माँ की ज्यादा थी। ही गिव्स क्रेडिट टू हिज मदर, माँ भुवनेश्वरी को, वो कहते हैं देखो मुझे एक स्तोत्र को पढ़ने के लिए मुझे 3 बार पढ़ना पड़ा तब मैं याद किया, लेकिन मेरी माँ एक ही बार रामायण दी थी तो याद होता था, तो इसलिए मैं 1/3 ही हूं। इवन दैट हैज इंस्पायर्ड पीपल एंड दे वर इंप्रेस्ड, सबको घटना मालूम है वो कैसे पुस्तक पढ़ते थे, कैसे उनकी एकाग्रता थी, कैसे वो याद रखते थे। तो ऐसे एक मेधावी युवक, हर चीज को क्वेश्चन करने वाला, उन्होंने अपने गुरु को भी ऐसे सहसा स्वीकार नहीं किया, उन्होंने जब कहा यह सब ब्रह्म है तो विवेकानंद ने कहा ये बंगाली लोगों के जैसे वो सिगरेट ऐसे करके, हाँ ये सिगरेट भी ब्रह्म है और उसके धुआं भी ब्रह्म है, ऐसे मजाक उड़ाया था। उन्होंने रामकृष्ण परमहंस को ऐसे उन्होंने कह दिया इसलिए स्वीकार, ऐसे नहीं हुआ। He tested him at every stage, but when he accepted his submission, his total surrendering is exemplary. ऐसे रामकृष्ण से वो मिले। दूसरा उनके जीवन में कन्याकुमारी में उस चट्टान पर बैठकर 3 दिन उन्होंने जो देश के, दुनिया के, विश्व के, मानवता के इतिहास, भविष्य और वर्तमान के संदर्भ में उन्होंने जो ध्यान किया, उसमें उन्होंने अपने जीवितोद्देश्य को प्राप्त किया, वह उनके जीवन के ऐसे का दूसरा मोड़ है।
उनके जीवन के तीसरा मोड़ है। जब 11 सितंबर को 1893 को उन्होंने उस विश्व धर्म सम्मेलन में जब भाषण दिए 7 मिनट के, नेक्स्ट मोमेंट ही वॉज पॉपुलर एंड फेमस वर्ल्ड वाइड। ही गेव ए सिंपल एंड शॉर्ट मैसेज ऑफ इंडिया, द लैंड ऑफ इंडिया, द सिविलाइजेशनल मैसेज ऑफ दिस कंट्री। उससे ऐसे एक अननोन स्वामी पिछले दिन जिन्होंने सड़क में डब्बे में बैठकर वहां के ठंड से बचने के लिए प्रयास कर रहे थे, ऐसे एक भारत के सन्यासी विश्व के प्रसिद्ध व्यक्ति हो गया। ही वॉज ब्रशिंग हिज शोल्डर्स विद द मोस्ट फेमस पीपल इन द वर्ल्ड, पर्टिकुलर द वेस्टर्न वर्ल्ड। वो क्या इंडस्ट्रियलिस्ट है, क्या राजा महाराजा है, क्या साइंटिस्ट है, क्या प्रोफेसर है, क्या रिलीजन फिलोसोफर्स है, व्हाट इज द एज। एक बीए पढ़ा हुआ व्यक्ति जिसका उम्र 30 साल, ऐसे व्यक्ति अमेरिका के ऐसे लोगों के ने ऐसे चमत्कार कैसे किया। विवेकानंद के जीवन में पढ़ने वाले हर व्यक्ति को यह ध्यान में आएगा। एक चीज को जो जीवन में लिया उसको मिशन बनाया, उसके लिए एकाग्रता से, तन्मयता से, संकल्प से हर चीज को उसके लिए जिन्होंने समर्पित कर दिया, उसके अंदर की जो ताकत है, जो शक्ति है, उन्होंने जो अपने श्रद्धा को रामकृष्ण और मां शारदा के प्रति जो उनकी श्रद्धा थी, वो ताकत उनको काम दी। वो स्वयं कहते हैं ये मेरे नहीं है, कोई अहंकार नहीं था। ऐसे विवेकानंद पश्चिम के लोगों के लिए तो उन्होंने बहुत कहा, जैसे हम जानते हैं भारत के महान आध्यात्म और धर्म के संदेश को उन्होंने कहा, द वर्ल्ड व्हेन इट वाज एट क्रॉस रोड्स। ही हिमसेल्फ सेज द पीपल इन द वेस्ट दे हैव वेल्थ, they have power, they have education, they have imagination, they have everything, but they have lost their souls. वो अपने आत्मा को खो बैठे हैं। जीवन के उद्देश्य बाहर के इन भौतिक चकाचंदों से, आकर्षक चीजों में फंसकर वो अपने व्यक्तित्व को कुब्ज के रूप में बनाते हुए थे। वो उसके वो अनुभव हो रहा है, लेकिन उस चक्रव्यूह से बाहर निकलने के रास्ता उनको मालूम नहीं है। उन्होंने कहा उनके उनके अचीवमेंट्स के बारे में, ही हैड हाई एनकोमियम्स फॉर देम। उन्होंने पश्चिम के लोगों की प्रशंसा अपार रूप से किया है। उनसे क्या हमको सीखना चाहिए उन्होंने बताया है, उनसे संगठन सीखिए, उनसे कोई संकल्प करेंगे तो काम करने के उनकी जो तरीका है, वर्क एथिक्स है, वर्क कल्चर है, उसको हमें सीखना चाहिए। उन्होंने जो विज्ञान और तंत्र ज्ञान को उन्होंने जो स्थान दिया है और भौतिक जीवन को अच्छा बनाने के लिए उन्होंने जो प्रयास किया है, हमें वह एक आदर्श है, मॉडल है, लेकिन वह अपूर्ण है। जीवन की पूर्णता उससे नहीं होती। एक सन्यासी ये कहते हैं जीवन के भौतिक चीजों के बारे में उन्होंने महत्व दिया, विवेकानंद हैज रिनाउंस्ड लाइफ बट ही वॉज नॉट हैविंग नेगेटिव अप्रोच टुवर्ड्स लाइफ। सत्यम शिवम सुंदरम
ये जीवन के बारे में भारतीय लोगों ने विचार किया वो चीज है, इसलिए जीवन को सत्य शिव और सुंदर बनाने के हर प्रयास को करना ही चाहिए हर पीढ़ी को। इसलिए इस सत्यम शिवम सुंदरम बनाना है तो जीवन में भौतिक अभ्युदय की आवश्यकता है। इसलिए भारत के लोगों को उन्होंने ये मैसेज दिया। पश्चिम के लोगों को उन्होंने कहा, क्योंकि बहुत कर रहे हैं लेकिन सोचते कम हैं, तो इसलिए उन्होंने कहा, थिंक ए लिटिल मोर एक्ट ए लिटिल लेस। भारतीय लोगों को उन्होंने कहा, ये सोचते बहुत है फिलॉसफी, करते बहुत कम है, इसलिए भारतीय लोगों को उन्होंने कहा, थिंक ए लिटिल लेस एक्ट ए लिटिल मोर। भारत के लोग ब्रह्म के बारे में, आत्मा के बारे में, धर्म के बारे में, जीवन के कर्म बंधन के बारे में, मुक्ति के बारे में, ज्ञान के बारे में, वैराग्य के विषय में, पुनर्जन्म के संबंध में, कोई भी सड़क पर बोलेगा आपसे सब जानते हैं। किसी को किसी यूनिवर्सिटी में जाने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी बोलेगा। सब्जी बेचने वाली एक सामान्य अनपढ़ महिला भी आपको कर्म क्या है, बंधन क्या है, मुक्ति क्या बताती है, एक साइकिल चलाने वाले बताए, क्योंकि हिंदुस्तान में हर व्यक्ति पैदा होते ही फिलोसोफर बनता है। लेकिन ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किंच जगत्याम जगत, हर जगह पर है परमात्मा, हर जगह पर है, जड़ चेतना में है, इसे बोलने वाले हिंदू व्यवहार में ऐसा नहीं करता। व्यवहार में कौन आगे, कौन पीछे, कौन ऊपर, कौन नीचे, कौन अछूत, कौन छूत, कौन सवर्ण, कौन अवर्ण, कौन किस भगवान के पूजा करते, तो ये कौन से जाति के हैं, यहां तक सोचते हैं। अरे है एक भगवान, एक ईश्वर, ये मानते हैं बुद्धि से, लेकिन आचरण से क्या हो गया, तुम्हारे भगवान अलग और मेरे ईश्वर अलग। इसलिए विवेकानंद ने कहा, ये जो भारतीय लोगों के अंदर हजारों वर्षों की जो एक का सांस्कृतिक नैतिक आध्यात्मिक पतन हो गया, जीवन के संघर्ष के कारण काल प्रवाह में हम ऐसे हो गए, द डिसेंडेंट ऑफ द ग्रेट गॉड्स हैव बिकम द नेक्स्ट डोर नेबर्स ऑफ द हीनेसनेस। विवेकानंद ने ऐसे प्रहार किए भारतीय लोगों को, अब करते क्या आप, कौन से आपके धर्म है, आपके धर्म का नाम है डोंट टचिज्म, ये कहा उन्होंने। भारत के लोग कर्म के बारे में, ज्ञान के बारे में, वैराग्य के बारे में सब कहते हैं, कुछ नहीं है। Their religion has become the cooking pot religion. ये विवेकानंद का कहना है। इसलिए think a little less and act a little more. What you think you don't act. What you act is not according to your thoughts. इसलिए भारत के पुनरोदय के लिए विवेकानंद ने जिस प्रकार इस देश को जगजोर करने का प्रयास, विदेश जाने के पहले परिव्राजक के नाते परिभ्रमण के कार्यकाल में जिस प्रकार उन्होंने किया, उससे सैकड़ों प्रमाण में अधिक वापस आने के बाद जो कोलंबो से अल्मोड़ा तक उनकी यात्रा है, उसमें उन्होंने देश देश पे लोगों को, शहरों में गांवों में जो मिले लोगों को बताया। और विवेकानंद जैसे भी यहां माननीय कुलपति महोदय ने कहा, एजुकेशन शिक्षा के बारे में उन्होंने आग्रह किया। विवेकानंद के तीन विजन्स है जो रामकृष्ण मिशन इस विजन के आधार पर बना हुआ है। रामकृष्ण मिशन विवेकानंद के उन तीन विजन्स को लिया है, वो तीन विजन ये है। पहला विजन, रामकृष्ण परमहंस ने जो विचार रखा,
वो वेदांत के विचार है। भारत के इस धरती के हजारों वर्षों से हमारे ऋषि मुनियों ने भिन्न भिन्न प्रकार के प्रयोग करते हुए जो जीवन के एक दर्शन को उन्होंने साकार रूप किया, वह दर्शन वेदांत है। उसमें भारत के आज के सभी प्रकार के पंथ संप्रदायों के मूल विचार के बीज उसमें हैं। वो जीवन के अनुभव से किए हुए चीज, प्रयोग से किए हुए चीज है। इसलिए उस वेदांत को युगानुकूल काल सुसंगत रूप से करने का प्रयास रामकृष्ण ने किया। इसलिए रामकृष्ण परमहंस ने अपने को न शैव न वैष्णव माने, काली के भक्त थे, लेकिन उनकी सीमा केवल काली मां तक नहीं थी। ईसाई मत को भी उन्होंने प्रैक्टिस किया, इस्लाम के भी उन्होंने न केवल अध्ययन किया, उसमें प्रैक्टिस किए। भारत के हर पंथ संप्रदाय के बारे में उनकी जानकारी थी। एक अनपढ़ व्यक्ति रामकृष्ण परमहंस ने भारत के धरती के हजारों वर्षों के आध्यात्मिक धार्मिक सांस्कृतिक परंपरा के एक ऐसे मूर्ति थे। उन्होंने गढ़ाई युवकों को, नरेंद्र और उनके साथियों को, तो इसलिए उन्होंने कहा जितो पथ चितो बंध, जितना है जितने विचार है उतने मार्ग है। हर व्यक्ति हिंदुस्तान में कोई नया पंथ संप्रदाय प्रारंभ कर सकता है, लेकिन द बेसिक नॉर्म्स एंड टेनेट्स ऑफ एनी न्यू पंथ और संप्रदाय इन दिस लैंड कैनॉट बी एडवर्सरी टू द बेसिक ट्रूथ्स ऑफ द वेदांतिक ट्रेडिशंस। प्रकृति के साथ जीना चाहिए। प्रकृति के हर चीज के अंदर जड़ चेतना में ईश्वर है। हिंदुस्तान में अभी तक आए हुए कोई भी पंथ संप्रदाय और आने आने वाले कोई भी पंथ संप्रदाय हो, इस विचार से अलग नहीं हो सकते। इसको उन्होंने अपने जीवन में अनुभव किया। ईच सोल इज पोटेंशियली डिवाइन, विवेकानंद की बात है, रामकृष्ण परमहंस ने कही हुई बात है। उनके प्रिय शिष्य विवेकानंद ने उसको इस प्रकार के शब्द दिए हैं। गॉड इज नॉट ओनली बी वर्शिप्ड बट ही हैज टू बी एक्सपीरियंस्ड एंड इट्स पॉसिबल। मनुष्य में ईश्वर को देखो, ये रामकृष्ण ने कहा, विवेकानंद ने कहा, मैं उस प्रभु को, उस ईश्वर की पूजा करता हूं जिसको मूर्ख लोग मनुष्य कहते हैं। आई वर्शिप दैट गॉड बाय इग्नोरेंस पीपल कॉल हिम ह्यूमन बीइंग। इसलिए मनुष्य के अंदर दैवत्व को देखना चाहिए। इस फिलोसॉफिकल सोशलिज्म को मैं जानबूझकर ये सोशलिज्म शब्द लाया, क्योंकि विवेकानंद स्वयं कहते हैं आई एम सोशलिस्ट, उस अर्थ से कहते हैं। इसलिए उन्होंने कहा सामान्य लोगों के लिए जीवन के जो न्यूनतम आवश्यकता है उसको पूरा करने चाहिए, क्योंकि अपने ईश्वर को ईश्वर बना के रखो। दैट इज द सेकेंड विजन। रामकृष्ण के ये जो पहले विजन है प्रैक्टिकल वेदांत, यह विवेकानंद के विचार भारतीय विचार के रूप में इस आर्ष परंपरा को कैसे विश्व के सभी जगह पर लाना चाहिए। इसलिए सर्वधर्म समन्वयाचार्य विवेकानंद बने इसी कारण से। दूसरा उनका विजन है, केवल ऐसे फिलॉसफी बोलने से नहीं होता, डोंट प्रीच फिलॉसफी टू ए स्टार्विंग मैन, विवेकानंद वार्निंग देते हैं। When ordinary people are dying because of food, they don't have shelter, don't teach them dharma and philosophy. Give them food first. तो
तो इसलिए मनुष्य को मनुष्य के रूप में जीने के लिए जो आवश्यक है उन चीजों को देना, यदि यह सोशलिज्म है तो आई एम सोशलिस्ट, ये इस अर्थ से विवेकानंद ने कहा। यह भी तो भारतीय परंपरा ही है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतु निरामया। जब हिंदुस्तान के लोगों ने हजारों वर्ष पहले उद्गार किया था तो यही तो था। इसको विवेकानंद ने आधुनिक संदर्भ में इस प्रकार उन्होंने रखा। तो इसलिए उन्होंने एजुकेशन के लिए, हेल्थ के लिए, सब प्रकार के जो करने के लिए रामकृष्ण मिशन आज काम करते हैं। और विवेकानंद से प्रेरणा लेकर हजारों हजारों छोटी बड़ी संस्थाएं भारत के अंदर और विश्व में इस प्रकार के सेवा कार्य में लगे हैं। मनुष्य को भौतिक जीवन के सुख समृद्धि देना, मनुष्य को संस्कृति और धर्म के पाठ सिखाना, मनुष्य को जीवन के उद्देश्य के बारे में बताना और उस तरह से मनुष्य को अपने स्तर से ऊपर उठाने का प्रयास करना, मैन मेकिंग एजुकेशन एंड कैरेक्टर बिल्डिंग एजुकेशन के बारे में जब विवेकानंद कहते हैं, इसी कारण से वो कहते हैं एजुकेशन केवल भौतिक जीवन के लिए नहीं है, व्यक्तित्व के अंदर के ईश्वर को अनुभव करने के लिए, अनुभूति करने के लिए शिक्षा चाहिए, बट यू ऑल्सो टीच दम स्किल्स सो दैट ही कैन अर्न हिज लाइवलीहुड। विवेकानंद ने कहा एजुकेशन के संदर्भ में, उन्होंने कहा अपने देश में इंजीनियरिंग की चाहिए, साइंस चाहिए। उनके छोटे भाई महेंद्रनाथ दत्त जब लॉ पढ़ने के लिए इंग्लैंड गए, उन्होंने कहा तुम लॉ मत पढ़ो यार, भारत में बहुत सारे लायर्स है, बहुत हो गया, आप साइंस पढ़ो, भारत के लिए वो आवश्यक है। जेम्सर जी टाटा को उन्होंने इंडियन ऑफ साइंस स्थापित करने के लिए आग्रह किया। मैसूर महाराजा को पत्र लिखकर उनके लिए जमीन दिलवाई और 2,00,000 रुपए दिलवाए। टुडे इंडियन ऑफ साइंस ए प्रीमियर साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन, इफ इट इज स्टैंडिंग देयर ऑन द लैंड ऑफ बेंगलोर, इट इज द क्रेडिट शुड गो टू स्वामी विवेकानंद। उन्होंने कहा मैं, मेरी एक योजना है, मैं भारत के कुछ युवकों को जापान भेजूं, क्योंकि जापान में उन दिनों में इंजीनियरिंग के नए नए आयाम उभर रहे थे। तो उन्होंने कहा मैं उनको इंजीनियरिंग के लिए वहां भेजूं। एक सन्यासी सोच रहे हैं, जिनको अध्यात्म धर्म गीता के संदेश बोलना चाहिए, ऐसे व्यक्ति कह रहे हैं कि विज्ञान पढ़ो, तंत्र ज्ञान पढ़ो, भारत को सुखी बनाओ, नहीं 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 जीवन से सब मुक्ति होकर हिमालय में चले जाओ, यार क्या पढ़ा है, कांचन और कामिनी के बीच में मत पढ़ो, ऐसे कहने वाले सन्यासी ये कह रहा है। दैट इज द विजन ही हैड। भूखे भजन होए न गोपाला, आदि पोटोबा मग विठोबा, ये इस धरती में है। हम लोगों ने ऐसे कोई ये भागना चाहिए, अर्जुन भागना चाहता था युद्ध से, नहीं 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 ये सब करने से ये चलेगा नहीं, भगवान कहते नहीं, यू हैव टू फाइट द वॉर, करना पड़ेगा आपको, क्यों धर्म की स्थापना करना तुम्हारे कर्तव्य है, ये करना पड़ेगा, पलायन करने से नहीं होता, बड़े बड़े बात करने से नहीं होती, इसलिए तुम्हारे कर्म तुमको करना पड़ेगा। इसलिए विवेकानंद ने उस 5,000 वर्ष के पुराने इस संदेश को आधुनिक काल के लिए आवश्यक शब्दों में फिर से भारत के अर्जुनों को इस बड़ा कुरुक्षेत्र में उन्होंने रखा। तीसरा विजन विवेकानंद के, भारत के एक वैश्विक रोल है, देयर इज ए वर्ल्ड मिशन, ए ग्लोबल मिशन दैट भारत हैज टू प्ले, हैज टू फुलफिल, दैट इज द डेस्टिनी ऑफ दिस लैंड। व्हाट इज दैट ग्लोबल मिशन? दैट ग्लोबल मिशन एज स्वामी रंगनाथानंद पुट्स इट, द यूनिफिकेशन ऑफ द ग्लोबल सोसाइटी। हाउ?
ग्लोबल यूनिफिकेशन का मतलब क्या होता है? ये जो विचार है भारत के विचार, विवेकानंद कहते हैं सभी देशों में, सभी समाजों ने, सभी युगों में रिलीजन को विकास किए हैं। विवेकानंद के साहित्य में एक चीज को हमें ध्यान रखना चाहिए, कई बार वो धर्म और रिलीजन इस शब्द के बारे में जो उपयोग करते हैं, रिलीजन जब कहते हैं भारत में जिसको धर्म कहते हैं वो रिलीजन कहा, यद्यपि रिलीजन और धर्म दोनों एक ही नहीं है। विवेकानंद ऑल्सो न्यू इट वेरी वेल, नॉट दैट ही डिड नॉट नो, बट ही वॉज स्पीकिंग टू द वेस्टर्न ऑडियंस एंड मेनी ए टाइम टू द ऑडियंस हु हैव लर्नड इंग्लिश, सो दैट इज वाई ही हैड टू यूज दैट टर्म रिलीजन। वेन वी रीड Vivekananda, we will understand where he means religion as religion and where he means religion as dharma. Religion is not in books, nor in theory, nor in talking, but it is only in action. जब कहते हैं वो धर्म के बात कह रहे हैं, धर्म ये पुस्तक में, ग्रंथों में नहीं है, धर्म पूजा पाठ में नहीं है, धर्म थियरी और भाषण में नहीं है, धर्म आचरण में है। Religion is in action, कर्म में है। तो इसलिए वो रिलीजन वहां धर्म है। अब जो रिलीजन के बारे में कह रहा हूं मैं, वो विवेकानंद ने जो कहा, वो रिलीजन जो पंथ संप्रदाय वगैरह वगैरह पूजा पाठ, मैं और भगवान के जो संबंध है, मुझे उसमें जो संतुष्टि मिलती है किसी उपासना पद्धति से, वो रिलीजन के बारे में वो कहते हैं। दुनिया के हर रिलीजन ने बड़े लोगों को जन्म दिया है, बड़े विचार रखे हैं, सबने अपने अपने दृष्टि से विश्व के लिए ग्रेटेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन दे हैव मेड अनडाउटेडली, बट इंडिया ऑक्यूपाइज ए स्पेशल पोजिशन, विवेकानंद कहते हैं। विवेकानंद भारत के यहां के सर्वसामान्य लोगों से लेकर परम ज्ञानी संतों तक, यहां के लोगों के जो अनुभूति है हजारों हजारों वर्ष के युगों युगों के, उस अनुभूति में जो तादात्म्य है मनुष्य और प्रकृति के साथ, जो एक धार्मिक संवाद उन्होंने अपने और सृष्टि के बीच प्रस्थापित करने का एक अद्भुत प्रयोग किया है, वो विश्व के अन्य देशों में नहीं हुआ है। विवेकानंद कहते हैं, हू हैज विजिटेड स्कोर्स ऑफ कंट्रीज एंड टॉक टू पीपल ऑफ ऑल काइंड एंड ऑल वेराइटीज एंड ऑल स्टेटस, वो विवेकानंद कहते हैं। इसलिए भारत के जो ग्रेटेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन है वर्ल्ड को, ही सेज द ग्रेटेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ इंडिया इज द गिफ्ट ऑफ इंडिया इज द लाइट स्पिरिचुअल, यह आध्यात्मिक ज्योति, आध्यात्मिक प्रकाश, यह जो दुनिया के लिए भारत ने दिए हैं वह आध्यात्मिक प्रकाश, यह विश्व के लिए अनमोल देन है। यह तीसरा विजन जो उनका है, इसको हम कैसे विश्व के अन्यान्य समाजों में वहां वहां के संदर्भ के अनुरूप प्रस्थापित करें, इसके लिए भारत के ऐसे आध्यात्मिक, धार्मिक, सांस्कृतिक राजदूतों को कैसे तैयार करें। इसलिए उनके मन में दो विचार थे, एक सन्यासियों के संस्था संगठन शुरू करना, एक गृहस्थ लोगों के अभियान आंदोलन प्रारंभ करना। स्वामी जी पहले काम उन्होंने पूरा किया, दूसरे काम करने के लिए वो नहीं रहे, बिकॉज ही लिव्ड ओनली फॉर 39 इयर्स एंड ए लिटिल मोर, ये उनके विचार थे। इन तीन विजन्स को यदि हम आज देखें, प्रबुद्ध भारत के विजन के दृष्टि से यदि हमें विचार करना है, भारत के संदर्भ में उन्होंने जो कहा कि शिक्षा के सर्वसामान्य लोगों को ऊपर उठाओ, भारत कहां है, वो कहते खेत कलिहानों में काम करने वाले जो मजदूर है, कारखानों में काम करने वाले जो श्रमिक है, वहां से मेरा भारत उठकर आएगा, मेरा भारत उठकर आएगा दुकान में बैठे हुए उस व्यक्ति के, उनके वाणियों के वहां से आएगा, स्कूल में पढ़ना पढ़ाने वाले शिक्षक और पढ़ने वाले विद्यार्थियों के बीच से मेरा नया भारत निर्माण के उद्गार उठेगा।
तादात्म्य हो गए। विवेकानंद भारत के प्रत्येक कण कण से वो तादात्म्य थे। इसलिए उन्होंने जब भारत लौटने के लिए विदेश में तैयार हो गए कि उनसे पूछा, आप इतने साल यहां रहे, भारत के गरीबी, भारत के दरिद्रता, भारत की गुलामी, भारत की अनागरिकता, ये सब आप देखेंगे, वहां फिर जाएंगे, यहां इतने चकाचौंध के इस पश्चिम के देश के अंदर आप रहे 4-5 वर्ष, अब आपको क्या लगता है भारत के बारे में? विवेकानंद कहते हैं, इंडिया आई लव्ड बिफोर आई केम, नाउ आई वर्शिप एवरी पार्टिकल ऑफ द डस्ट ऑफ इंडिया। भारत के प्रति एक एक यहां के इतिहास के एक एक अक्षर, वर्तमान के दुख दमन, हर चीज के साथ वो अपने को जोड़ दिए थे। लेकिन उसमें वो कहते हैं, भारत के यदि उत्थान होना चाहिए तो भारत के महिलाओं के बारे में होना चाहिए। विदेश में भी विवेकानंद के कार्य के लिए वहां के सारा बोल और बोल हेती जोसेफिन मैकडील, कितने लोगों ने, सब वहां के बहने, सिस्टर क्रिस्टीन, सिस्टर निवेदिता, ये सारे महिलाएं विवेकानंद के इस विचार से, संदेश से, व्यक्तित्व से, आचरण से आकर्षित होकर भारत के आराधक बन गए, वेदांत के प्रैक्टिस करने वाले हो गए, अपने जीवन को उन्होंने सब बदल डाला। तो ऐसे देखकर वो कहते हैं, मेरे देश के, मेरे बहने, मेरी माताएं, उनके जीवन कैसा है? मेरा कानों में हजारों हजारों वर्षों के हमारे युद्ध से मरे हुए लोगों के घर के विधवाओं के आक्रंदन मैं सुन रहा हूं। दो समय के रोटी नहीं है, ऐसे माताएं अपने बेटे के लिए कुछ देने के लिए जो तरस रही है, वो चित्र मेरे आंखों के सामने आता है, विवेकानंद कहते। तो विवेकानंद, भारत के महिलाओं के उद्धार होने चाहिए, भारत के महिलाओं के एजुकेशन, तो डोंट प्रीच देम, आप उनको कुछ मत करो, गिव देम एजुकेशन एंड दे आर केपेबल ऑफ डूइंग एवरीथिंग, विवेकानंद की विचार था। युवाओं के बारे में उन्होंने जो कहा हम सब जानते ही हैं, ज्ञान तो चाहिए, शिक्षण चाहिए, लेकिन शरीर के ताकत तो रखो, प्ले फुटबॉल वेल, देन यू विल अंडरस्टैंड भगवद गीता बेटर। आपको होने चाहिए कि नर्व्स ऑफ स्टील एंड मसल्स ऑफ आयरन, बी स्ट्रांग, वीकनेस इज डेथ। युवकों को उन्होंने अपने चारित्र के बल पर और अपने शरीर के बल पर, साउंड माइंड इन द साउंड बॉडी, विवेकानंद ने इस पर आग्रह किया। लेकिन एजुकेशन के बारे में उतना ही क्या, और नई पीढ़ी के युवकों के, उस नई पीढ़ी से मेरे कार्यकर्ता उभर कर आएंगे, मेरे विश्वास उनके ऊपर है। कोलंबो से अल्मोड़ा तक उनके भाषण में जो युवकों के बारे में वो अपील करते हैं, उनसे अनुरोध करते हैं, वो पढ़ने लायक है। वो सुनने के बाद भारत के अंदर नौजवानों ने फिर से एक बार देश के मुक्ति के लिए, भारत के विमोचन के लिए, क्रांतिकारी मार्ग या सत्याग्रह के मार्ग में जैसे जैसे गए, लोकमान्य तिलक और महात्मा गांधी जी के अभियान के लिए आवश्यक भूमि तैयार करने का कार्य स्वामी विवेकानंद ने अपने प्रयास से किया। विवेकानंद कहते हैं, मैंने क्या किया समझने के लिए और एक विवेकानंद आना चाहिए, मैंने क्या किया वो समझने के लिए 100 साल के बाद तुमको समझ में आएगा। विवेकानंद जिस प्रकार से इन विचारों को भारत के सम्मुख उन्होंने रखा, कुछ बातें, प्रबुद्ध भारत ये मंच है, संस्था है, प्रबुद्ध भारत विवेकानंद के लिए बहुत प्रिय विचार है। उन्होंने उसी नाम से
जर्नल भी प्रारंभ किए। प्रभुत्व के अर्थ के बारे में मान्य कुलपति महोदय ने बहुत सटीक ढंग से उन्होंने कहा ही है, मैं उसको पुनरुक्ति नहीं करूंगा। प्रबुद्ध भारत दरिद्र भारत से मिलने से ही समृद्ध भारत होगा। प्रबुद्ध भारत प्रबुद्ध बनकर अलग रहे, दरिद्र भारत दरिद्र होकर दूर रहे, समृद्ध भारत की कल्पना और सपना कभी भी पूर्ण नहीं होगा। विवेकानंद के विचार ये है, प्रबुद्ध भारत और दरिद्र भारत, ये दोनों आलिंगन करे। द पावर ऑफ द माइंड, द पावर ऑफ द ब्रेन, the price of the sweat, the value of the sweat, ये दोनों किसी भी देश के निर्माण के लिए आवश्यक है। इसलिए प्रबुद्ध भारत के विजन में उन्होंने ये कहा, इस प्रकार के दरिद्र देवो भव ऐसे जिनके बारे में उन्होंने उल्लेख किया, ऐसे लोगों के बारे में आप क्या करते हो। प्रबुद्ध भारत के प्रबुद्ध समुदाय जो है भारत के, उसके बारे में हम यदि विचार करें, आज इंटेलेक्चुअल ये का बहुत अच्छे शब्द नहीं माना जाता, क्योंकि इंटेलेक्चुअल्स भारत में भारत के नहीं रहे, वो भारतीय नहीं रहे। डेविड फ्रॉली जो अमदेव शास्त्री के नाते नाम से वो जिनकी प्रसिद्धि है, मार्क टुली जो बीबीसी के करस्पॉन्डेंट रहे, रिपोर्टर रहे वर्षों तक, बाय चॉइस भारत में रहने के लिए उन्होंने तय किया, आफ्टर रिटायरमेंट ही कुड हैव गॉन बैक टू इंग्लैंड बट ही चोज टू लिव इन इंडिया एंड ही इज लिविंग इन भारत। ये दोनों कहते हैं ये भारत के पढ़े लिखे लोगों को, इंटेलेक्चुअल्स को क्या हो गया। दुनिया में सभी देशों के पढ़े लिखे इंटेलेक्चुअल लोग अपने देश के इतिहास के, अपने देश के परंपरा के, अपने देश के धरती के ताकत के बारे में गर्व महसूस करते हैं, लेकिन वी ओनली सी इन इंडिया द इंटेलेक्चुअल्स आर शेमफुल ऑफ देयर ओन हिस्ट्री, हाउ इज इट पॉसिबल। ये मार्क टुली डेविड फ्रॉली हमको बता दें। तो इसलिए विवेकानंद ने भी उस समय कहा था, आपका काम नहीं है क्या, पढ़े लिखे हो गए, बड़े हो गए, विद्वान हो गए और ब्रिटिशों के नौकरी करने के लिए निकले, यही करना है। आजकल कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं, सीएसआर। उसके साथ साथ मैं एक शब्द को मैं भी कहता हूं कई बार, वो है इंटेलेक्चुअल सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी, आईएसआर, यह भी होना चाहिए। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सरकार के कानून से होता है, इतने परसेंट आप कमाए हैं तो इतने परसेंट समाज के लिए भी दे दो अपने कमाई के, बिल्कुल ठीक है। लेकिन इंटेलेक्चुअल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, उस पर विवेकानंद ने आग्रह किया था। अत्यंत आनंद का विषय, पिछले 100 साल में विवेकानंद के प्रेरणा लेकर, विवेकानंद के नाम स्मरण करके, विवेकानंद के बताए हुए मार्ग पर चलने वाले हजारों लाखों छोटी बड़ी संस्थाएं हिंदुस्तान में या तो व्यक्ति के रूप में या कि संस्था के रूप में विभिन्न प्रकार के कार्य कर रहे हैं, अत्यंत स्तुत्य रहे, प्रशंसनार रहे, बट द वर्क इज नॉट ओवर। इंडिया इज ऑक्यूपाइंग ए प्लेस ऑफ pride in the committee of nations, and now the educated class, the intellectual class has to play its role very positively. Iske liye Vivekananda ne kaha tha unification of jo Ramakrishna mission ke uddeshyon mein hai, unification of various streams of Hinduism, हिंदुओं के बीच, भारत के पंथ संप्रदाय के बीच कई प्रकार के
वेज क्रिएट करने के, अंतर क्रिएट करने के, परस्पर द्वेष क्रिएट करने के, एक दूसरे के झगड़ा लगाने के प्रयास देश के अंदर और देश के बाहर के शक्तियां काम कर रही है. दे आर वर्किंग ओवर टाइम बिकॉज दीज फोर्सेस इनिमिकल टू इंडिया यूनिटी डू नॉट वॉन्ट टू सी ए यूनाइटेड एंड स्ट्रांग इंडिया. दे कॉन्ट टॉलरेट इट. दे नो ए पावरफुल इंडिया इज the death knell to those forces. India with the power, wealth and the motivation of the great spiritual thought will be a emancipating force for the entire humankind. But they do not want to see that. इसलिए भारत के अंदर कई प्रकार के आपस में झगड़े करवाने के जो है वह पंथ के, जाति के, संप्रदाय के, भाषा के, उत्तर के, दक्षिण के, पूर्व के, पश्चिम के, किसी न किसी प्रकार से भारत के अंदर के विविधताओं को यह तोड़ने के लिए आधार भूमि बनाकर करने के कार्य समय समय पर होता रहा है. इसके बारे में प्रबुद्ध नागरिकों को न केवल चौकन्ना रहना है, न केवल सजग रहना है, उसके विरुद्ध आवाज उठानी चाहिए और भारत की एकात्मता को इस दृष्टि से स्थापित करने के एट द मेंटल लेवल एंड एट द फिजिकल लेवल ये करने की आवश्यकता है. या एक आज की थी भारत के स्वाभिमान के बारे में मैंने पहले ही बताया, स्वाभिमान रेखा के बारे में. India has a great history. We know our weaknesses. It is unfortunate that we had those stigma. Otherwise, the golden pages of our history. It is unfortunate saga. We have to overcome that from that psychology. Like any country, we also have committed our mistakes. Those historic blunders can never be forgiven, but we are here to correct them for the present generation, and a new India will be created by us, constructed by us. ये करने की आवश्यकता है. विवेकानंद ने बार बार हमने जो गलती की है उसके बारे में उन्होंने कहा, लेकिन गलती किया है ऐसे रोते बैठने वाले लोग किसी समाज के निर्माण नहीं कर सकते. विवेकानंद ने दुनिया के फिलॉसफी पढ़ी थी, क्या लॉक, क्या डिकार्ते, क्या हेनरी लुइस. एक दिन तो उन्होंने महेंद्र सरकार को बताया, मुझे एक हिस्ट्री ऑफ फिलॉसफी की पुस्तक चाहिए. महेंद्र सरकार ने कहा कि कौन से चाहिए, हेनरी लुइस के लाए. नो दैट आई हैव ऑलरेडी रेड, आई वांट टू रीड जर्मन फिलॉसफर, कैन यू ब्रिंग ए बुक ऑफ यूबरवेग. महेंद्र सरकार कहीं से पढ़कर लाए. देन ही वॉज अस्टॉनिश्ड, हाउ इज दैट दिस स्वामीजी हैज रेड ऑल दोज थिंग्स. दुनिया के किसी भी विचार के बारे में मन के अंदर घृणा नहीं थी, सबको समझने के मन की विशालता थी. आनो भद्राह क्रतवो यंतु विश्वतः, ये जो ऋग्वेद की बात है उसको अपने जीवन में उतारने के विशालता और वह मन विवेकानंद की थी. आज भी चाहिए. दुनिया के किसी के साथ हमारे कोई घृणा नहीं है, द्वेष नहीं है, नफरत नहीं, लेकिन हम अपने भारत को भव्य बनाने के लिए, भारत को खड़ा करने के लिए काम करना यह दुनिया के विरोध में नहीं होता. इसलिए भारत के शक्ति के, भारत के सामाजिक एकता और समरसता के कार्य यह प्रबुद्ध नागरिकों के काम में. Another thing is which Vivekananda said about the enlightened community, जो intellectual है वो समाज में इस enlightenment को बनाए रखे, जागृत समाज. हम इतिहास में बहुत मार खाए हैं क्योंकि हम जागृत नहीं रहे, उस समय हमारे ऊपर मार पड़ी. हम जागृत रहेंगे तो संगठित रहेंगे. हम जब जब जागृत रहे हम निर्माण किए हैं. we have been very highly creative people.
Indians have been highly creative people. हमने दुनिया में विज्ञान के क्षेत्र में कई प्रकार के योगदान किए हैं. विवेकानंद उसके बारे में भी कहते हैं, मैं उस समय के अभाव से उसमें नहीं जाऊंगा. भौतिक जीवन के वो टाउन प्लानिंग है, वस्त्र बनाना है, पेंटिंग का है, मूर्ति कला के है, कौन सी चीज नहीं किए. 5000 वर्षों के नॉन हिस्ट्री में कितने प्रकार के खेल अपने सामान्य लोगों ने, हिंदुस्तान भर के खेल कितने हैं, संगीत के कितने प्रकार अपने देश में हैं, साहित्य और कला के, नृत्य के कितने प्रकार अपने लोगों ने आविष्कार किया है. आर वी नॉट क्रिएटिव पीपल? वी आर क्रिएटिव पीपल. वी वर्शिप यूनिटी इन डाइवर्सिटी. वी वर्शिप डाइवर्सिटी. वी सेलिब्रेट डाइवर्सिटी. हम यूनिफॉर्मिटी बनाकर यही 4 संगीत है, यही 3 डांस है, ऐसे हमने नहीं किया. उसी प्रकार हजारों प्रकार के पंथ संप्रदाय करने के, एक ही घर में शैव भी हो सकता है, वैष्णव भी हो सकता है, यह हमने स्पिरिचुअल डेमोक्रेसी को यहां किया. आज प्रबुद्ध भारत इस प्रकार के एक उदार मन के लोगों को निर्माण करने का सामाजिक वातावरण बनाना चाहिए, यह आवश्यक है. वी आर नॉट क्लोज डोर पीपल, इसलिए इसकी आवश्यकता है. तो इसलिए मुझे लगता है चेकिंग दी मॉरल डिग्रेडेशन, स्पेंगलर टॉयन बी सोरोकिन, ऐसे विश्व के इतिहासकार और फिलोसोफर्स ने विश्व के अन्य समाज के सभ्यताओं के स्टडी करने के बाद कंक्लूजन पर आए हैं. जब कोई भी राष्ट्र, कोई भी समाज, व्हेन इट अटेन्स द पोजिशन ऑफ वेल्थ एंड पावर, द फिजिकल पावर, द फिजिकल वेल्थ, वो होते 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 उस राष्ट्र में अहंकार आता है. उस अहंकार को दमन करने की स्थिति उस समाज ने विकसित नहीं किया, कोई भी विचार से, कोई भी दर्शन से. इसलिए ऐसे सभी लोग पतन हो गए. आज रोम रोम नहीं है, आज ग्रीस ग्रीस नहीं है, आज मेसोपोटामिया मेसोपोटामिया नहीं है. दिस इज बीइंग टोल्ड बाय टॉयनबी, सोरोकिन, बाय स्पेंगलर. इसलिए जब देश के अंदर भौतिकता के उच्चराय स्थिति आती है, उस स्थिति में आध्यात्मिक और धार्मिक और सांस्कृतिक चीजों को समाज के अंदर भिन्न भिन्न प्रकार के संस्थाओं में, भिन्न भिन्न प्रकार के व्यवस्थाओं में, इन ऑल सिस्टम्स, इंस्टीट्यूशंस, पर्सनल, फैमिली एंड सोशल अरेंजमेंट्स, इफ यू डू नॉट इंजेक्ट एंड इनकल्केट एंड इम्बाइब दीज क्वालिटीज ऑफ ग्रेट स्पिरिचुअल थॉट्स, द डेकेडेंस, the decaying, the degradation is definitely going to happen. इसलिए प्रबुद्ध वर्ग को यह काम है कि समाज में कैसे नैतिक मूल्यों की स्थापना हो, नैतिकता के लिए सम्मान मिले. इसलिए मॉरल डिग्रेडेशन को रोकने का काम करना पड़ेगा. विवेकानंद इन्हीं विचारों के बारे में कहा था. मित्रों, मैंने बहुत समय आपसे लिया है, 2 बात कहकर मैं समाप्त करता हूं. डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जब राष्ट्रपति बने, पत्रकारों के आग्रह के कारण उनको पत्रकारों से मिलना पड़ा. पत्रकार वार्ता में अन्य विषयों के बारे में चर्चा हुई. अंत में उन्होंने पूछा, भारत के लिए क्या संदेश है आपका? डॉक्टर अब्दुल कलाम ने कहा 2 वाक्यों में, स्पिरिचुअलाइज्ड नेशन, नेशनलाइज्ड पॉलिटिक्स. भारत को स्पिरिचुअलाइज करना चाहिए. दिस इज द लैंड ऑफ स्पिरिचुअलिटी, बट वी हैव टू री स्पिरिचुअलाइज इट.
and politics of this country because of its selfishness, because of its myopic view, because of its various other narrow-minded thoughts and actions, is causing irreparable damage. इसलिए अब्दुल कलाम ने कहा था नेशनलाइज द पॉलिटिक्स. भारत के संदर्भ में ये जो ग्लोबल मिशन है, आर्नल्ड टाइन भी ने दुनिया के सभी सभ्यताओं के बारे में अध्ययन करते हुए उन्होंने एक वाक्य कहा, द चैप्टर दैट हैज हैड ए वेस्टर्न बिगिनिंग इन द ह्यूमन हिस्ट्री विल हैव टू हैव एन ईस्टर्न एंडिंग. ये जो भौतिक चकाचंद के विश्व में विज्ञान के, तंत्र ज्ञान के, अधिकार के, सेना के, संपत्ति के, समृद्धि के, ज्ञान के, सब प्रकार के जो उच्चरा स्थिति है, यह पश्चिम में आधुनिक काल में अद्भुत ढंग से इसको विकसित किया है, लेकिन यह अपूर्ण है. उसके यदि परिसमाप्ति होनी है, उसको पूर्णता आनी है, उस पूर्णता के लिए जैसे गणेश जी की मूर्ति बनाने वाले आखिरी में आंख रखते हैं, वो दृष्टि चाहिए. वो दृष्टि आर्नल्ड टाइम भी कहते हैं, ओनली द ईस्ट कैन डू, इंडिया कैन डू, द हिंदू वे, द इंडियन वे, दैट इज द ओनली सोल्यूशन, दैट इज द ओनली सेल्वेशन. दिस इज व्हाट आर्नल्ड टाइम भी सेज, इफ द वर्ल्ड इज नॉट टू एंड इन इट्स सेल्फ डिस्ट्रक्शन, we will have to follow that path. It is for the humankind to decide. Vivekananda ji ne bharat ke vartaman prabuddha varg ko yah virasat mein diye hue zimmewari ko, kartavya ko, is daitva ko smaran karate hain ki hum bharat ki is drishti ko, is adhyatmik ka virasat ko ek daitva ke roop mein swikar karte hue vishw ke andar अपने राष्ट्र के इस वैभव को स्थापित करने का प्रयास करें. लेकिन ऐसे करने के लिए भारत अपने भौतिक जगत में भी उतने ही ऊपर आने चाहिए और आध्यात्मिक संदेश देने का ताकत हमको कमाने भी चाहिए. मुझे लगता है प्रबुद्ध भारत इस कार्य में आगे बढ़ेगा. नमस्कार. वंदे मातरम, वंदे मातरम, सुजलां सुफलां मलयज शीतलां सस्य श्यामलां मातरम. वंदे मातरम, शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी फुल्लकुसुमिता द्रुमदलशोभिनी सुवासिनी सुमधुरभाषिणी सुखदामरदा मातरम. वंदे मातरम, कोटि कोटि कंठ कल कल निनाद कराले, कोटि कोटि भुजै धृत खर कर वाले, अबला केनो मा
ये तो बले बहुबल धारिणी नमामि तारिणी रिपुदलवारिणी मातरम वंदे मातरम तुमी विद्या तुमी धर्म तुमी हृदय तुमी मर्म त्वं हि प्राणां शरीरे बाहु गड़ी मंदिरे मंदिरे मातरम वंदे मातरम त्वं हि दुर्गा दश प्रहरण धारिणी कमला कमल दल विहारिणी वाणी विद्यादायिनी नमामि त्वां नमामि कमलां अमलां अतुलां सुजलां सुफलां मातरम वंदे मातरम श्यामलां सरलां सुस्मितां भूषितां धरणी वंदे मातरम वंदे मातरम बोलो भारत माता की